आज डेटॉक्स इंडिया प्राइवेट लिमिटेड में एक्सीडेंट हुआ है जहाँ एक रिएक्टर फसा फटा है जिसके अंदर 10 से 12 बॉडी मिल नहीं रही है और कहाँ है पता नहीं चल रहा किसी का हाथ मिल रहा है किसी के पैर मिल रहा है किसी का कुछ मिल रहा है अभी थोड़ी देर पहले न्यूज़ आई कि ये चार जन है इनका सर्टिफाइड नहीं हो रहा है जिसमें नाम है एक हरीनाथ यादव पीयूष पासवान मुकेश यादव अशोक अशोक ठाकुर और सात से आठ लोग हैं जिनका पता नहीं है मैनेजमेंट आके यहाँ पे कुछ बता नहीं रही है कुछ बोल नहीं रही है ये एक्सीडेंट साढ़े ग्यारह बारह बजे के बीच हुआ है अभी तक जो कि चार बजने आ गया अभी तक ये लोग कुछ जवाब नहीं दे रही है इन इनकी नीयत क्या है हमें कुछ समझ नहीं आ रही है बॉडी यहाँ से वहाँ एक बॉडी जंगल में मिली है ज, आ, कमर के नीचे का पार्ट जंगल में मिला है अब ये समझ में नहीं आ रहा है कि सौ मीटर बॉडी उड़ के सौ मीटर वहाँ कैसे आ गई सौ मीटर दूर की दूरी पे कैसे पहुंच गई इसका मतलब यहाँ की कंपनी बॉडी को छुपाने की कोशिश कर रही है यहाँ उधर उधर कर रही है कुछ जिनके रिलेटिव है वो आके खड़े हैं जिनके रिलेटिव नहीं है उनका क्या उनका तो कुछ ज़्यादा पता ही नहीं चलेगा और ये लोग धीरे धीरे छुपा देंगे तो इनको दे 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 इनको हम बोल बोल के थक गए कि आओ हमें बताओ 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 गेट बंद करके रखी है पुलिस यहाँ खड़ा करके रखी है हम लोगों को अंदर जाने नहीं दे रही है ना तो कोई कंपनी का रिस्पॉन्सिबल पर्सन आके हमसे बात कर रहा है हमने बोला कि आके बात करो हमें बताओ लेकिन कोई जवाब नहीं दे रहे हैं આવેદનપત્રમાં જણાવ્યા અનુસાર ભરૂચ જિલ્લામાં નર્મદા નદીમાંથી ગેરકાયદેસર રેતી ખનન તથા ભૂમાફિયાઓ દ્વારા આદિવાસી લોકોને તથા સમાજના અન્ય પછાત વર્ગના લોકોને રાજકીય વગ વાપરી ગેરકાયદેસર માટી ખોડાણ તથા આદિવાસી લોકોની જમીન ગેરકાયદેસર રીતે તોતેર એ એની ની પરમિશન આપી આદિવાસીઓને જમીન વિહોણા કરી દેવામાં આવે છે આ સમગ્ર પ્રક્રિયામાં ભૂમાફિયાઓ સાથે વહીવટીતંત્ર એટલું જ જવાબદાર છે અને તેમની સામે પણ કડકમાં કડક પગલા ભરવામાં આવે તેવી માંગ કરાય છે આ બાબતે ભરૂચ જિલ્લા કોંગ્રેસના પ્રમુખ રાજેન્દ્રસિંહ રાણાએ જણાવ્યું કે ભાજપના નેતાઓની મિલીભગતથી સમગ્ર જિલ્લામાં ગેરકાયદેસર રેતી ખનનનું કૌભાંડ ચાલી રહ્યું છે ત્યારે આવા તત્વોને ખુલ્લા પાડી તેઓ વિરુદ્ધ કડક પગલાં ભરવા જોઈએ